सत श्री अकाल दोस्तों, वेलकम बैक टू बालाजी एजुकेशन पॉइंट। सो आज की जी अपडेट आने वाली आ PE+V बोर्ड के इश्तिहार नंबर 15 2024 पर आने वाली आ, जिस बोर्ड ने लीगल क्लर्क दी वैकेंसियां ने जिहड़ियां आउट कीतियां सी। ते इसका टाइपिंग टैसट बोर्ड ने 29 दिसंबर तो लैके 4 जनवरी के विचकार लिता सी। सो आज की नवी अपडेट दे विच बोर्ड ने इस टाइपिंग टैसट के लिए जिहड़ा रिजल्ट हैगा आ उसनूं आउट कर दिता है। रोल नंबर वाइज ये रिजल्ट बोर्ड द्वारा आउट किया गया आ, जो कि मैं तुहाडे नाल अगे स्क्रीन ते शेयर कर देवांगी, तुसीं एक बार चैक कर सकदे हो। एंड इस तरीके ਦੀਆਂ ਹੋਰ ਨਵੀਆਂ ਅਪਡੇਟਸ ਤੇ ਨਵੀਆਂ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਬਾਲਾਜੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪੁਆਇੰਟ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ YouTube ਚੈਨਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ। ਜੇਕਰ ਚੈਨਲ ਤੇ ਨਵੇਂ ਹੋ ਤਾਂ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਕੇ ਜਾਓ, ਅੱਗੇ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ। ਧੰਨਵਾਦ।